Good morning students. Today we are starting chapter 6 that is birds. I hope कि आप सबने चैप्टर 5 कंप्लीट कर दिया होगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी. ठीक है. चैप्टर 6 है बर्ड्स आर कलरफुल एनिमल्स दैट कैन फ्लाई. तो बर्ड्स ऐसे रंग बिरंगे जानवर हैं जो उड़ सकते हैं. देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ बर्ड अराउंड अस. हमारे आसपास अलग अलग तरह के बर्ड्स हैं. दे वेरी इन साइज. वेरी मतलब कि डिफ़र करते हैं. वेरी इन साइजेज, अपीयरेंस एंड कैरेक्टरिस्टिक्स. कह रहे हैं कि वो अलग अलग तरह के होते हैं. कोई साइज़ में डिफ़र करते हैं. वेरी भी एक प्रकार का डिफरेंस ही है. तो अपीयरेंस दिखने में है, कैरेक्टरिस्टिक्स उनके अलग अलग आते हैं. सम ऑफ देम आम स्पैरो. स्पैरो आपने देखा होगा जिनको बोलते हैं ना गौरैया. क्रो कौआ, पिजन कबूतर, पैरट आउल, वल्चर जो चीलबाज होते हैं इनको, ईगल ईगल चील होती है, ये बाज होते हैं. वुडपेकर कठफोड़वा जो देखा होगा आपने, ऐसे ऐसे टक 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 करता रहता है. किंगफिशर, हैन, मैना एक्सेट्रा. नीचे आपको दिखाया है ये स्पैरो है, ये आपने देखे होंगे. ये भी क्रो है, पिजन है, ये पैरट है, आउल, वल्चर, ईगल एंड दैट इज वुडपेकर. फिर है किंगफिशर, हैन एंड मैना. तो आपने इसमें मोस्टली मुझे लगता है कि इसमें से ऐसे कोई बर्ड नहीं है जो, ये सिर्फ ये बर्ड है जो आपने कम देखी होगी. देखी ये भी होगी लेकिन क्योंकि ये कम दिखती है, लेकिन बाकी सारी बर्ड्स आपने अपने आसपास देखी होगी. ये हमेशा आसपास आपके उड़ती रहती हैं. अब है बर्ड्स, पार्ट्स ऑफ बर्ड्स बॉडी. अब कह रहे हैं कि जो बर्ड्स हैं उनकी बॉडी में कौन कौन से पार्ट्स होते हैं. ऑल बर्ड्स हैव हेड, आइज़. हेड मतलब सर, आइज़ मतलब आँखें, बीक मतलब चोंच, टेल पूँछ, पेयर ऑफ विंग्स. दो पर होते हैं उनके उड़ने के लिए. विंग्स मतलब पंख. फेदर्स जो छोटे छोटे फेदर्स होते हैं, अलग अलग जो पंख होते हैं उनको फेदर्स बोलते हैं. एंड क्लॉज, क्लॉज होता है पंजे. तो आपको देखो यहाँ पे दिखाई गई है, ये है, दिख रही है ना आपको, सबकी उसमें बने हैं. ये देखो चिड़िया दिखाई गई है, इसका ये है हेड, विंग्स, आइज़, बीक, क्लॉज एंड टेल. आपके उसमें आप अच्छे से दिख रहा होगा. अब फिर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बर्ड. कैरेक्टरिस्टिक्स मतलब विशेषताएं कौन कौन सी बर्ड है. सम ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द बर्ड आर दैट मेक देम डिफरेंट फ्राम अदर एनिमल्स आर लिस्टेड बिलो. तो कह रहे हैं कि अलग अलग कुछ सबकी विशेषताएँ दी गई हैं जो एक एनिमल्स अदर एनिमल्स से उनको अलग करती हैं. फर्स्ट है, दिया है, बर्ड्स हैव विंग्स एंड फेदर्स दैट हेल्प देम टू फ्लाई. तो उनके पास विंग्स और फेदर्स होते हैं जो उनको उड़ने में मदद करते हैं. दिस इज़ द रीज़न दे आर आल्सो कॉल्ड आवर फेदर्ड फ्रेंड. और इसीलिए उनको कहा जाता है फेदर्ड फ्रेंड, पंखों वाले मित्र कहा जाता है. ठीक है. दे हैव ए स्ट्रीम लाइन बॉडी दैट हेल्प देम टू कट थ्रू द एयर ईजिली ड्यूरिंग देयर फ्लाइट. तो जब वो उड़ते हैं ना अपने पंख खोल के, तो उनकी जो स्ट्रीम लाइन बॉडी होती है वो उनको हेल्प करती है कि वो अपने उड़ने में हेल्प करती है. डिड यू नो कीवी, ऑस्ट्रिच एंड ईमू आर सम बर्ड्स दैट कैन नॉट फ्लाई. दे आर कॉल्ड फ्लाइटलेस बर्ड. अब फ्लाइटलेस मतलब जो ऐसे पक्षी जो उड़ नहीं पाते हैं. तो कीवी, ऑस्ट्रिच, ईमू आर सम बर्ड्स दैट कैन नॉट फ्लाई. दे आर कॉल्ड फ्लाइटलेस बर्ड. तो इनको बोलते हैं, इनको फ्लाइटलेस बर्ड. फेदर ऑफ बर्ड्स. ऑल बर्ड्स हैव फेदर. दे हैव 3 टाइप्स ऑफ फेदर्स. कहने सबके पास फेदर्स होते हैं और ये फेदर्स 3 तरह के होते हैं. डाउन फेदर्स. दीज फेदर्स कवर द बॉडी ऑफ द बर्ड. दे आर सॉफ्ट, स्मॉल एंड फ्लफी. देयर फंक्शन इज टू कीप द बर्ड्स बॉडी वार्म. इनके आसपास जो रुई जैसे बने होते हैं ना, उनको बोलते हैं फेदर्स. तो कह रहे हैं कि डाउन फेदर्स होते हैं जो नीचे की तरफ होते हैं और उनके बॉडी को कवर रखते हैं. ये स्मॉल होते हैं, सॉफ्ट होते हैं एंड फ्लफी होते हैं. जैसे कि आपको दिखाया होगा, फ्लफी मतलब कि किसी चीज़ को दबाओ ना तो दबता है. जैसे आपके घर पे कुशन हो, उसको आप दबाओ फिर उसके अंदर हवा भरी जाती है, तो फ्लफी. देयर फंक्शन टू कीप द बॉडी वार्म. तो रुई जैसे होते हैं ताकि उनकी बॉडी को गर्म रख सकें. अब है फ्लाइट फेदर्स. दीज फेदर्स आर अटैच टू द विंग्स. अब ऐसे फेदर्स जैसे आपको इन्होंने दिखा रखे विंग के साथ अटैच हैं ऐसे ऐसे ना. तो दीज फेदर्स आर अटैच टू द विंग्स. दे आर लॉन्ग, फ्लैट एंड स्ट्रॉन्ग एंड हेल्प बर्ड टू फ्लाई.
अब जैसे डाउन फेदर स्मॉल सॉफ्ट फ्लफी होते हैं, उसी प्रकार जो फ्लाइट फेदर्स होते हैं लॉन्ग फ्लैट स्ट्रॉन्ग होते हैं और जो हेल्प बर्ड्स टू फ्लाई मदद करते हैं चिड़ियों को उड़ने में। अब थर्ड टाइप है टेल फेदर्स। दीज फेदर्स हेल्प द बर्ड टू चेंज द डायरेक्शन वाइल फ्लाइंग। अब टेल फेदर्स जो नीचे ये हैं, ये टेल फेदर देखो आपको दिखा भी रखा है, इनको टेल फेदर्स बोलते हैं। ये क्या करते हैं, चेंज द डायरेक्शन वाइल फ्लाइंग। तो चिड़िया को जब एक जगह से एक डायरेक्शन से दूसरी डायरेक्शन में मोड़ना होता है तो ये उनको हेल्प करते हैं। अब बीक्स ऑफ बर्ड्स। अब बीक्स मतलब अलग अलग तरह के जो उनकी चोंच होते हैं उनके बारे में। डिफरेंट बर्ड्स हैव डिफरेंट काइंड्स ऑफ बीक। अलग अलग तरह की चिड़ियों के पास अलग अलग प्रकार के बीक्स होते हैं, चोंचें होती हैं। बीक्स एंड क्लॉज हेल्प बर्ड्स टू कैच एंड होल्ड फूड एंड ईट देम। तो जो अलग अलग तरह के बीक्स, चोंच और क्लॉज पंजे जो होते हैं ये बर्ड्स को हेल्प करते हैं ताकि वो अपने शिकार को पकड़ सकें या अपने खाने को पकड़ सकें, होल्ड कर सकें और अपने पंजों से होल्ड करते हैं और चोंच से खाते हैं। स्पैरोज, पीकॉक्स, पिजन हैव शॉर्ट एंड हार्ड बीक्स। तो आपको जैसे कि फिगर में दिखाया गया है, पिजन के, स्पैरो के या पीकॉक के बीक्स दिखाए गए हैं। तो ये छोटे छोटे होते हैं, शॉर्ट एंड हार्ड होते हैं ताकि ये नीचे अपने दाने वाने चुगते हैं तो उन पे मारने से दाने टूटे तो इनकी चोंच बनी रहे। तो दिस इनेबल्स देम टू क्रैक द फूड, ताकि ये फूड को तोड़ सकें और खा सकें। फिर काइट्स, ईगल्स एंड बल्चर हैव शार्प हुक्ड बीक विच हेल्प देम टू टीयर द फ्लेश ऑफ एनिमल्स। फ्लेश ईटिंग बर्ड्स आर कॉल्ड प्रेइंग बर्ड्स। अब ये काइट्स जो होते हैं, ईगल्स, बल्चर देखो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं अलग अलग तरह के। इनकी जो आइज जो बीक्स होती है वो शार्प होती है, तेज़ होती है। हुक्ड मतलब हुक जैसे आगे को मुड़ी है ना, ये हुक्ड बोलते हैं, इनको हुक बोलते हैं। तो हुक्ड विच हेल्प देम टू टीयर द फ्लेश ऑफ एनिमल्स, क्योंकि ये जो है मांस खाते हैं एनिमल्स का, तो एनिमल्स के मांस को ये फाड़ सकें इसलिए इनकी आइज जो होती है, जो इनकी बीक्स होती हैं वो ऐसी होती हैं। फ्लैश ईटिंग बर्ड्स आर ऑल कॉल्ड प्रेइंग बर्ड्स। और इन बर्ड्स को प्रेइंग बर्ड्स भी कहा जाता है क्योंकि ये शिकार करती हैं, इसलिए इनको प्रेइंग बर्ड्स भी कहा जाता है। अब एक पैरट है जो स्ट्रांग हुक बीक टू क्रैक सीड, नट्स एंड फूड। अब कह रहे हैं कि जो पैरट है, जो उसकी जो बीक्स हैं वो भी जो है हुक्ड होती हैं, लेकिन ये जो है फ्लैश नहीं खाता है, लेकिन इसके इसलिए होते हैं ताकि ये सीड को क्रैक कर सके, नट को क्रैक कर सके और फूड को क्रैक कर सके। A duck has broad and flat beak to dig mud under the water। कह रहे हैं कि डक जो होती है उसकी फैली सी जो चोंच होती है और फ्लैट होती है, नीचे की ओर चिपकी होती है ताकि वो मड को डिग कर सके पानी के अंदर। फिर स्टॉक्स एंड क्रेन्स हैव लॉन्ग पॉइंटेड बीक्स टू कैच फिश। जो स्टॉक होते हैं और क्रेन्स होते हैं, इनकी जो बीक्स होती है बहुत लंबी लंबी होती हैं ताकि ये मछलियों को पानी के अंदर पकड़ सकें। फिर आता है वुडपेकर्स। वुडपेकर हैव अ शार्प पॉइंटेड बीक टू पेक द ट्री ट्रंक्स। जो वुडपेकर होता है वो जो कीड़े हैं, जो पेड़ के अंदर कीड़े होते हैं उनको खाता है, अपना घर भी वहीं बनाता है। तो ये इसलिए इसकी चोंच ऐसी होती है ताकि बार बार टक टक करके उनके अंदर होल्ड कर सकें। फिर है हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड्स एंड सन बर्ड्स हैव लॉन्ग कर्व बीक टू ड्रिंक द नेक्टर फ्रॉम द फ्लावर्स। अब कह रहे हैं हमिंग बर्ड जो होता है या सन बर्ड्स जो दिखा रखा है आपको, इनकी लॉन्ग कर्व्ड बीक होती है और ये जो होते हैं ड्रिंक करते हैं नेक्टर, ये फ्लावर से जो है रस चूसते हैं, तो इसलिए इनकी ऐसी होती है। अब नेक्स्ट क्लास में आपको पढ़ाएंगे नेस्ट ऑफ द बर्ड्स। तो टिल देन हैव अ गुड डे।